नमस्कार दोस्तों, BSK फार्मेसी दोस्त चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ एक नया प्रोडक्ट बेंटिफाइलिन PD, जो कि एक एलोपैथिक मेडिसिन है। तो बेंटिफाइलिन PD के बारे में आप लोगों को पूरी जानकारी दूंगा इस वीडियो में। तो उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इससे कि क्या होगा कि हमारे द्वारा अगले वीडियो जो भी अपलोड किए जाएंगे उनका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं बात कर रहा हूं बेंटिफाइलिन PD सिरप की। PD का मतलब है पेडियाट्रिक है, छोटे छोटे बच्चों के लिए है। तो इस वीडियो में बात कर रहा हूँ मैं बेंटिफाइलिन PD की। तो इसमें क्या क्या कंपोजिशन दिया है, तो कंपोजिशन में नज़र डालते हैं। सबसे पहले कंपोजिशन में इसमें जो है सल्बूटामॉल दिया गया है, जो कि प्रत्येक 5 ml में 1.5 मिलीग्राम है। और साथ ही इसमें थियोफाइलिनेट दिया गया है, जो कि 50 mg में है। कोलिन थियोफाइलिनेट, जो कि 5 ml में 50 mg की डोज है, इसमें मात्रा मिक्स की गई है। तो ये बर्क क्या करता है, बर्क जो है ये छोटे छोटे बच्चों के लिए जो खांसी होती है, चाहे वो कुकर खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो, चाहे कफ वाली खांसी हो, ज़्यादातर यही सीजनेबल खांसी होती हैं जो चल रही हैं इस समय। तो उनमें जो है ये बहुत अच्छा काम करती है, क्योंकि अब जैसे कफ आ रहा है तो छोटे छोटे बच्चे हैं तो वो तो अपना खांसी के द्वारा जो है उसको नहीं निकाल सकते हैं। बट अब जो यंग हैं या वृद्ध हैं, समझदार हैं, तो वो तो अपना जो है निकाल सकते हैं खांसी के द्वारा कफ को, लेकिन छोटे बच्चे नहीं निकाल सकते। तो इसलिए इस सिरप जो है इसको मल के साथ ही कफ को बाहर कर देती है, तो बच्चों में तुरंत इसमें आराम मिलता है कफ में। तो क्योंकि और साथ ही अगर गले में कोई समस्या है, जैसे खराश वगैरह अगर है, तो उसमें मेंथल मिक्स किया गया है, पुदीना मिक्स किया गया है, तो उसमें ये भी बहुत अच्छा काम करती है। तो किसी प्रकार की अगर खांसी है बच्चों में तो आप इसको यूज कर सकते हैं। ये यस फार्मा का बहुत अच्छा प्रोडक्ट है और ख़ासकर बच्चों के लिए ही है। तो डोज क्या रहेगी, अगर बच्चा आपका 1 साल से लेकर के 5 साल तक का है, 1 साल से लेकर 3 साल तक का है, तो उसको आप 2.5 ml 3 बार दे सकते हैं। और 3 से 5 के बीच में है अगर, तो आप 5-5 ml दे सकते हैं 3 बार में। गर्म पानी के साथ में देंगे तो ज़्यादा लाभ होगा। तो ये है इसका डोज कम्बिनेशन। और MRP की बात करते हैं तो प्राइस इसकी रहती है वही 35 रुपये 86 पैसे। तो 35 रुपये की रेंज में ये सिरप है और 60 ml का सिरप है। यस फार्मा का बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। तो खांसी से संबंधित अगर किसी को भी कोई समस्या है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, इसका लाभ ले सकते हैं। तो यही था आज का हमारा वीडियो। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।